स्वागत है आपका गौरव टाइपिंग सेंटर में। यहाँ आपको टाइपिंग के लिए स्पेशल सुविधा दिया जाता है। अभी आपको देखिए केवीएस टाइपिंग टेस्ट के बारे में आपको हम बताने जा रहे हैं। यहाँ आपको जो टाइपिंग जो टेस्ट लेगा केवीएस में 35 वर्ड पर मिनट, तो इसमें आपका कंटेंट जो रहेगा, तो जिस तरह से हम लोग अभी टाइपिंग करते हैं, तो यहाँ पे आपको जो मैटर जो रहेगा कंटेंट सिस्टम पे, इसमें आपको हाईलाइटेड रहेगा, समझ गया ना, ये हाईलाइटेड रहेगा। यहाँ आपको जैसे सिस्टम का मैटर जो आएगा ऊपर से, और नीचे आपको ब्लैंक जो कॉलम रहेगा, यहाँ आपको टाइपिंग करने के लिए रहेगा। तो वो जो कंटेंट है आपको जो रहेगा वो हाईलाइटेड रहेगा। जिस तरह से हम लोग अभी सोनी टाइपिंग प्रैक्टिस करते हैं या तो फिर टाइपिंग मास्टर प्रैक्टिस करते हैं, उस तरह से आपको वहाँ भी आएगा। और वहाँ पे ध्यान देना है कि जब भी टाइपिंग करते हैं अपना सिस्टम पे कीपैड पे, तो फिंगर रखते हैं तलवा, तो डेस्क पे यहाँ पे सबसे पहली बात, यहाँ हम जो हाथ जो रखते हैं ASDF सेमी कॉमा LKJ, तो ये जो हो गया लेफ्ट का अंगूठा बिल्कुल साइड में रहेगा। इसका साइलेंट मोड में रखना है, इसका कोई काम ही नहीं है। इसके बाद राइट हैंड से रखते हैं सेमी कॉमा LKJ। ये जो देखिएगा टाइपिंग करते वक्त ये डेस्क पे आपको तलवा नीचे कभी सटना नहीं चाहिए, समझ गए ना, कभी नीचे सटना ही नहीं चाहिए। यदि आपका डेस्क पे नीचे हाथ सट जाएगा तो आपका स्पीड कभी नहीं बढ़ पाएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा एक चीज, टाइपिंग करते वक्त यहाँ जो आपका मैटर जो रहता है, यहाँ पे आपको सिस्टम का रहेगा और नीचे आपका जो ब्लैंक जो कॉलम रहेगा इसमें आपका कंटेंट रहेगा। तो यहाँ पे ध्यान देना है कि टाइपिंग करते वक्त आपका सिर्फ सिस्टम कंटेंट को ध्यान देना है, नीचे कंटेंट कभी आपको नहीं ध्यान देना है। यदि हम लोग नीचे ऊपर देखेंगे तो वहाँ पे मेरा स्पीड कभी बढ़ नहीं पाएगा। इसीलिए हम बताते हैं प्रत्येक बार सभी स्टूडेंट को कि टाइपिंग करते वक्त सिर्फ सिस्टम के कंटेंट को ध्यान देना है, नीचे कंटेंट को कभी ध्यान नहीं देना है। यदि किसी तरह का और आपको इंस्टीट्यूट के बारे में आपको जानकारी लेना है, तो यहाँ से आपके मोबाइल नंबर पे है, इस पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं।